अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एमडी गॉडपम है गाइस। आज माशाल्लाह हमारे व्यूवर्स के लिए एक पतीरा बच्चा लाया है। माशाल्लाह एक्सट्रीम क्वालिटी का बच्चा है, मुंडा बच्चा है। माशाल्लाह क्वालिटी देखिए आप लोग, माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी का बच्चा है। पूरा गुलाबी है, नॉर्मल आइस में पतीरा है, राउंड फेस, छोटा नर मॉडल, एकदम छोटे मुँह का बच्चा है। क्वालिटी देखिए आप लोग, माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी का बच्चा है। जिस भाई को ब्रीडिंग के लिए चाहिए तो आप लोग ज़रूर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।